फ्रेंड्स, आज आप लोगों से इस वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूं एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम जो कि हर एक मोबाइल फ़ोन में या फिर आप ये कह सकते हैं कि हर एक मोबाइल यूज़र ने कभी न कभी ज़रूर फेस की है। ये वो है कि कभी-कभी आप अपने मोबाइल फ़ोन को रख देते हैं चाहे पॉकेट में या फिर किसी जगह पे और अचानक से आपका मोबाइल जो है ऑन नहीं होता है या फिर रात में आप अपना मोबाइल फ़ोन चार्ज में लगा के सो जाते हैं और सुबह उठ के जब आप ऑन करने की कोशिश करते हैं तो वो ऑन नहीं होता है। तो फाइनली मैं यही कहना चाहूँगा कि मैं कुछ सिंपल से स्टेप्स इस वीडियो में बताने वाला हूँ जिसकी हेल्प से अगर आप फॉलो करते हैं तो अपने मोबाइल फ़ोन को मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ऑन कर पाएंगे। सो हाय गाइस, माय नेम इज मोहम्मद शब्बीर एंड यू आर वाचिंग मूवी काउंट टिप्स। तो बिना किसी देर के चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपका मोबाइल फ़ोन अचानक से ऑफ हो गया है और ऑन नहीं हो रहा है तो उस कंडीशन में सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है आपकी बैटरी जो है अचानक से ख़त्म हो गई हो और आपको पता भी ना चला हो। तो उस कंडीशन में सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे, लेकिन चार्ज में लगाने से पहले ये कंफर्म कर लेंगे कि जिस भी चार्जिंग बोर्ड में आपका जो चार्जर लगा हुआ है वो पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आपका चार्जर ठीक है या नहीं ठीक है, या फिर जो आपकी चार्जिंग केबल है वो सही है कि नहीं सही है। अगर चार्जिंग केबल नहीं सही है या फिर पावर अडाप्टर नहीं सही है या पावर बोर्ड में पावर नहीं आ रहा है तो उस कंडीशन में भी हो सकता है आप लगाएंगे चार्ज में तो आपकी बैटरी अगर खाली है तो चार्ज नहीं होगी। आपका चार्जर ठीक है कि नहीं ठीक है ये कंफर्म करने के लिए या तो आप अपना मोबाइल फ़ोन किसी दूसरे के चार्जर में लगा के देखिए कि आपका मोबाइल चार्ज होता है कि नहीं, या फिर दूसरे का मोबाइल जो कि सही कंडीशन में है अपने चार्जर में लगा करके देख लीजिए कि वो मोबाइल उस चार्जर से चार्ज होता है कि नहीं। अगर आपका चार्जर ठीक नहीं है या फिर आपका चार्जर आपको लगता है कि ठीक है, अगर ठीक नहीं है तो उसको आप रिप्लेस कर लेंगे। अगर आपका चार्जर आपको लगता है कि ठीक है फिर भी आपका जो मोबाइल है वो चार्ज नहीं हो रहा है तो दूसरी कंडीशन आती है कि जो आपका पोर्ट है माइक्रो यूएसबी का, जो आपके मोबाइल में कनेक्टर होता है माइक्रो यूएसबी का या चार्जिंग कनेक्टर, उसको आप थोड़ा सा टॉर्च से या किसी चीज़ से देखें कि वो कहीं डैमेज या फिर ब्रेक तो नहीं है या फिर अंदर कोई डस्ट या फिर किसी तरह का मतलब कुछ अगर कचरा है तो आप उसको निकालने की कोशिश करें, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि अंदर कुछ डस्ट हो जाने से या फिर कुछ कचरा जमा हो जाने से भी आपका जो मोबाइल है वो सही से चार्ज नहीं होता है। और अगर आपको लगता है कि आपका जो चार्जिंग कनेक्टर है चाहे वो माइक्रो यूएसबी हो, चाहे वो टाइप सी हो, चाहे नोकिया वाला पतली पिन का हो, अगर वो सही है तो नेक्स्ट स्टेप आता है बैटरी के ऊपर। तो बैटरी दो तरह की होती है, एक बैटरी जो रिमूव की जा सकती है और एक दूसरी बैटरी जो रिमूव नहीं की जा सकती है। तो अगर आपके फ़ोन की बैटरी रिमूव की जा सकती है तो उसको रिमूव आप करें, बाहर निकालें फ़ोन से और कम से कम 1 मिनट के लिए उसको बाहर ही रहने दें और उसके बाद उसको फिर से लगाएं और चार्ज करने की कोशिश करें। लेकिन इस प्रोसेस में आपको एक चीज़ और मैं बता दूं, अगर मोबाइल फ़ोन की बैटरी, ऐसे तो हर एक मोबाइल फ़ोन के लिए अलग अलग हिसाब किताब है। कुछ मोबाइल फ़ोन्स की जो बैटरी है अगर 3.3 वोल्ट होती है तो वो मोबाइल जो है ऑन होता है या फिर चार्जिंग शो करता है। कुछ मोबाइल फ़ोन्स की जो बैटरी 3.5 वोल्ट होती है तो वो चार्जिंग शो करता है। और कुछ मोबाइल फ़ोन्स की बैटरी जैसे आईफोन है तो वो कम से कम 3.7 वोल्ट तक जब चार्ज हो जाती है तो उसके बाद चार्जिंग शो होती है। तो वैसे में ये भी हो सकता है कि आपके जो मोबाइल फ़ोन की बैटरी की एनर्जी है वो काफ़ी नीचे आ गई है, इसलिए हो सकता है वो चार्ज हो रही हो लेकिन वो आपको शो नहीं कर रही हो। तो इस कंडीशन में आपको दो चीज़ करना है, अपने मोबाइल फ़ोन की बैटरी को बाहर निकालना है और बाहर निकाल के अगर आपके पास कोई मल्टीमीटर है या कुछ भी है तो उससे अपने मोबाइल फ़ोन की बैटरी का जो वोल्टेज है वो चेक करना है। अगर वो 3.3 से नीचे है, मोबाइल के ऊपर डिपेंड करता है, तो फाइनली मैं ये कहूँगा कि अगर 3.7 के नीचे है तो उसको आप चार्ज में लगा रहने दें, कम से कम आधे घंटे तक वो खुद चार्ज होकर चार्जिंग शो होने लगेगा। और अगर मल्टीमीटर से चेक करने के बाद आपकी जो मोबाइल फ़ोन की बैटरी है 3.7 वोल्ट से ऊपर अगर आ रही है तो इसके दो रीज़न हो सकते हैं। हो सकता है आपकी बैटरी ठीक है और बैटरी कनेक्टर पे या फिर बैटरी का जो पॉइंट होता है उस पर कोई डस्ट हो तो उसे आप साफ़ कर लें अच्छे से, या कभी कभी जो बैटरी है अंदर से जो उसके पॉइंट होते हैं वो भी ओपन हो जाने की कंडीशन में वो बोल्ट तो शो करता है लेकिन उससे मोबाइल जो है आपकी ऑन नहीं होती। तो उस कंडीशन में आप किसी दूसरे की सेम मोबाइल की बैटरी अपने मोबाइल की फ़ोन में लगा करके आप अपने फ़ोन को चेक कर सकते हैं कि वो ऑन होता है कि नहीं होता है। तो ये जो टिप्स है ये रिमूवेबल बैटरी के लिए, जिनकी बैटरी निकलती है उनके लिए है। और अगर आपकी फ़ोन की बैटरी अगर निकल नहीं सकती है, वो नॉन रिमूवेबल है, तो आप उसको जो आपका फ़ोन है उसकी जो पावर बटन है उसको कम से कम, सिर्फ पावर बटन को मैं नहीं कहूँगा, हर एक फ़ोन के लिए अलग अलग हिसाब किताब है, इसलिए मैं आपसे ये कहूँगा कि अलग अलग तरह से आप उसको ट्राई करके देखें। पावर बटन को और वॉल्यूम आपको एक साथ में दबा के देखें कम से कम 30 सेकंड के लिए, या फिर पावर और वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और होम की को एक साथ में दबा करके देखें। मेरा कहने का सिंपल सा मतलब यही है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो की का कॉम्बिनेशन है, जितनी तरह से कॉम्बिनेशन बन रहा है, पावर की प्लस वॉल्यूम अप या फिर पावर वॉल्यूम डाउन, पावर वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन प्लस होम, इस तरह से जो भी कॉम्बिनेशन बन रहा हो हर एक कॉम्बिनेशन को आप कम से कम 30-30 सेकंड तक प्रेस करके रखें
और देखें कि आपका मोबाइल ऑन होता है कि नहीं होता है, क्योंकि कभी कभी फ्रीजिंग की प्रॉब्लम से या फिर स्टकिंग की प्रॉब्लम से आपका मोबाइल ऑन कंडीशन में रहता है। ये स्पेशली मैं कह रहा हूँ उनके लिए जिनकी फ़ोन की बैटरी नॉन रिमूवेबल है, जैसे आईफोन है या फिर एंड्रॉयड के बहुत से सेट हैं जो नॉन रिमूवेबल बैटरी होती हैं जिनमें, तो उनके लिए मैं कह रहा हूँ। तो कभी कभी स्टकिंग की प्रॉब्लम हो जाती है या फिर कुछ इस तरह की फ्रीजिंग की प्रॉब्लम होने की वजह से मोबाइल ऑन कंडीशन में होते हुए भी ना उसमें कॉल आती है ना जाती है और ना ही कोई रिस्पांस मिलता है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, जब आप इसको दबाएंगे तो वो जो मोबाइल फ़ोन है वो आपका रीस्टार्ट हो जाएगा या फिर वो जो स्टकिंग या फिर जो फ्रीजिंग की प्रॉब्लम है उससे बाहर आ जाएगा। ये सब कुछ करने के बाद भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन कोई रिस्पांस नहीं दे रहा है तो आपको एक सिंपल सी USB केबल जो कि सही हो, डाटा केबल ओरिजिनल कह सकते हैं, वो लेना है और अपने कंप्यूटर से अपने मोबाइल को कनेक्ट करना है। लेकिन कनेक्ट करने से पहले आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि आप अपने कंप्यूटर में जो माई कंप्यूटर का ऑप्शन होता है उसकी प्रॉपर्टीज में जा करके डिवाइस मैनेजर को ओपन कर लेंगे और देखेंगे कि जब आप अपना मोबाइल फ़ोन कनेक्ट कर रहे हैं तो कोई मूवमेंट हो रही है कि नहीं हो रही है उसमें, या फिर कोई नई डिवाइस उसमें शो हो रही है कि नहीं हो रही है। अगर डिवाइस शो हो रही है तो ये कंफर्म है कि आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो ऑन कंडीशन में है। हो सकता है कोई सॉफ्टवेयर क्रैश की वजह से या फिर कोई प्रॉब्लम की वजह से वो ऑन नहीं हो पा रहा है। तो अगर आप उसको फिर से फ्लैश करा देते हैं या फिर कंप्यूटर के थ्रू अगर हार्ड रीसेट कर देते हैं तो वो जो है सही होने के चांसेस हैं। लेकिन हार्ड रीसेट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपका मोबाइल फ़ोन कंप्यूटर की डिवाइस मैनेजर में शो हो रहा है या फिर वहाँ पे रिस्पांस दे रहा है तो आप उसमें कोई चलता हुआ सिम कार्ड लगाएं जो सिम काम कर रहा है, और लगाने के बाद अगर बैटरी निकलती है तो उसको निकाल के फिर लगाएं और उसको ऑन वाली बटन दबा दें, पावर बटन। और अगर बैटरी नहीं निकलती है तो आप उसमें कोई भी सिम लगाएं और सभी कीज़ की कॉम्बिनेशन को एक साथ दबा करके रखें और फिर उसको छोड़ दें। तो इस कंडीशन में ये होगा कि आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो रिस्टार्ट हो जाएगा और रिस्टार्ट होने के बाद आप उस नंबर पर कॉल करने की कोशिश करें। अगर कॉल आती है या फिर आपका मोबाइल रिस्पॉन्स देता है, इसका मतलब कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है पूरी तरह से ठीक है, सिर्फ स्क्रीन का फॉल्ट है। तो आपको स्क्रीन रिप्लेस कराने की ज़रूरत है, या फिर ये भी हो सकता है कि आपके जो स्क्रीन का कनेक्टर है वो डिस्कनेक्ट हो गया हो तो उसको कनेक्ट करने से वो ठीक हो जाए। तो ये तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ओपन करने के बाद पता चलेगा। तो अगर ये सब कुछ करने के बाद भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है तो इसका मतलब कि आपको किसी ट्रस्टेड रिपेयर शॉप में, जिस पे आप ट्रस्ट करते हैं, जिस रिपेयर शॉप में, उस रिपेयर शॉप में आपको अपना मोबाइल फ़ोन लेकर के जाना चाहिए। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए कि आपका मोबाइल फ़ोन बस आप एक बार ट्राई किए ऑन नहीं हो रहा है और सीधे आप रिपेयर शॉप में लेके चले जाएं, क्योंकि ऐसा बहुत बार देखा गया है कि कोई भी प्रॉब्लम मोबाइल फ़ोन में नहीं होती है, लेकिन जो कस्टमर है वो मोबाइल फ़ोन अपना लेकर के आता है और सभी लोग एक जैसे नहीं होते हैं। बहुत से लोग अगर मोबाइल उनके यहाँ आ गया तो वो उसका कुछ ना कुछ चार्ज कर ही लेते हैं। हो सकता है वो बैटरी को स्क्रैच करके या फिर चार्जिंग जो बैटरी कनेक्टर की पिन है उसको स्क्रैच करके या फिर किसी भी तरह का मतलब कुछ सिंपल सा काम करके आपको बता देंगे कि आपके मोबाइल में फॉल्ट था और उन्होंने सही किया और आपको तो फिर पैसे देने ही देने। तो आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मोबाइल फ़ोन को किसी भी रिपेयर शॉप पे ले जाने से पहले आप उसको खुद से ट्राई करें, और ट्राई करने के बाद ये सारे स्टेप अगर आप ट्राई कर लेते हैं और फिर भी ऑन नहीं होता है तो किसी ट्रस्टेड रिपेयर शॉप पे ले जाएं जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। फाइनली मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर कोई भी मोबाइल फ़ोन में कोई प्रॉब्लम है तो उससे पहले खुद से कंफर्म करें, और कंफर्म करने के बाद कि वाकई में उसमें फॉल्ट है या नहीं है किसी रिपेयर शॉप में ले जाएं। ना कि बिना कंफर्म किए आप सीधे रिपेयर शॉप में ले जाएं और बिना किसी फॉल्ट के सामने वाला आपसे बिना किसी काम के पैसे चार्ज करे। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ऑन करने में थोड़ी हेल्प जरूर मिलेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, और इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए मूवीकॉन टिप्स को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें, ताकि जब भी कोई मैं नई वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।